Hello, everybody. आप लोग मुझे देख पा रहे हैं क्या? I need a login. पूछो पूछो. Guys, give me just 2-3 minutes. कोई है चैट पे एक बार चैट करो. Yeah, hi Seema. Just give us 2-3 minutes. We're logging, and I'll give it to you. I mean, we'll start very shortly. Hi Shashidhar. Donna, just wait. I'm just, okay. Just give it 1 or 2 minutes. We'll be live. Are you able to see my screen, guys? Seema, hi Tharun, hi Donna, hi Shreya. Guys, you're not able to see my screen, right? Hi Saranjeet, hi Donna. Hi Akash, very good morning, very good evening guys. 7.5 No, Ritik, we are just starting, right? Ritik, just give us 2 minutes, right? We are just figuring out, Evernote, aapko dikh nahi raha screen pe kya problem ho raha hai. Hi Divya, very good morning, good evening actually. Cool morning. Evernote khula nahi hai abhi, you have to open Evernote. Abhi wahan pe yahi khula hua hai. Ek kuch 5 second ka lag raha hai, 2-4 second. Okay. Go to Evernote. Hi Neha Gupta, Anjali. Okay. Okay, we have a final approval. Guys, you can see my screen, right? Just type yes. CSET ki class mein, yaar ma'am batayenge abhi. Abhi ye to Evernote ki class hai aaj ke liye. We'll just wait another 2-3 minutes. Let us post everybody. Yeah, let us everybody join, right? Meanwhile, kitne logon ko Evernote ke bare mein bilkul bhi nahi pata hai. They have not logged in. I'll share. This is my Evernote actually. Isme 124 notes hain. So everybody should have an account on it. And this is a online, right? Guys, this is primarily online. So if you just go and type evernote.com, you'll be able to log into the system. I mean, to this app. You can also download it in your phone as an app as well as in your laptop, okay? Yeah, hi Rahul. Okay, mission creating champions, no idea. Donna, you have it. Hi Tarun. Hi Supriya. Okay, we'll just wait another 2-3 minutes technically. Okay. I'm Ritinjay. Okay, Saranjeet, you have no idea. Just try to, meanwhile, who do not have an idea, just go to evernote.com and try to log in, create an account. If you just go and when you log in, there is an option if you don't have it. So you can sign up for free. Okay, guys. Okay, Rahul, you just need to sign up for free. This is a free app. Okay. Because I have already, let me log out and hi, Supriya. Okay.
ठीक है, मैम सेड यू कांट लॉग, बिग बॉस सेड यू कांट लॉग आउट, सो यू आर स्टक विद मी लाइक दिस. So I was just trying to tell you that how to do analysis. Okay, let's say you have given any mock, particular mock. Wait. Okay, we'll wait another 2 minutes, guys, before everybody joins in. हाय भाव, हाय मंजुन, हाय भावना, हाय अलका, हाय सैनी पटेल. आप सारे मैम खाने भावना यार, एवर नोट की क्लास है. आई विल टेल यू हाउ टू मेक एवर नोट, राइट? हाउ टू मेक नोट्स ऑन एवर नोट, हाउ टू डू एनालिसिस ऑफ योर मॉक यूजिंग एवर नोट ऑनलाइन, हाउ टू डू दैट. ओके, हाय दिशा. ओके दिशा, नो इश्यूज, यू यू विल गो. आई गेस यार डिनर टाइम, राइट? हाय यशवंत, वेरी गुड इवनिंग. विल बी जस्ट आई गेस. हेलो एनके राठौर, मानसी, दिशा, या यू जस्ट नॉट एन इशू, यू पुट इन ऑन वो अच्छा कर रहा है. हाय पपाली, हाय दीदी, वेरी गुड इवनिंग गाइस. सो फर्स्ट पीरियड, हाय सेल्वन, ओके, हाय समीना, अजीता, वेलकम टू द क्लास. सो फर्स्ट प्री रिक्वेस्ट इज गाइस दैट यू लॉग इन, क्रिएट एन अकाउंट ऑन दिस. सो हु इज फॉर यूजिंग, आई एम गोइंग टू टेल यू फॉर द पीपल हु आर यूजिंग इट फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. सो यू जस्ट क्रिएट अ नोट लाइक दिस. यू कैन क्रिएट अ नोट एंड फॉर एग्जाम्पल लेट्स से हाय बिजीत, हाय नसीर की कुछ है तो बता दो प्रीलिम्स के. या आई एम ट्राइंग टू टेल यू फ्रॉम द प्रीलिम पर्सपेक्टिव. फॉर एग्जांपल लेट्स से यू हैव गिवन अ T20 टेस्ट. ओके, सो लेट्स से यू हैव गिवन एनी T20 टेस्ट, लेट्स से दिस वन, राइट? फॉर एग्जांपल इफ यू हैव, लेट मी सी इफ आई हैव गिवन एनीथिंग. ओके वेट, या हाय थर्व, या आई विल शेयर, डोंट वरी राहुल. बस द फोकस, योर फोकस शुड बी हाउ टू डू एन एनालिसिस ऑनलाइन, राइट? सो दिस इज माय, फॉर एग्जांपल माय स्कोर एंड दिस इज द व्यू सॉल्यूशंस, राइट? सो आई एम टेलिंग यू हाउ टू, लेट्स से यू वांट टू स्टार्ट विद पॉलिटी. ओके, सो जस्ट गो देयर इन पॉलिटी सेक्शन एंड इंडियन पॉलिटी. फॉर एग्जाम्पल देर आर अराउंड, आई कैन सी थ्री फोर क्वेश्चन. ओके, सो वॉट यू हैव टू डू इज लेट्स से दिस वन पोस्ट करेक्ट. ओके, एनएससी सेंट्रल एंड स्ट्रेंथ. फॉर एग्जाम्पल यू वॉन्ट टू कॉपी पेस्ट दिस आंसर, मे बी इट यू यू डोंट अटेम्प्ट इट और यू गॉट इट रॉन्ग. फॉर एग्जाम्पल यू वॉन्ट टू मेक श्योर दैट दिस आंसर इज इम्पॉर्टेंट इवन इफ यू गेट इट करेक्ट. ओके, सो यू जस्ट कॉपी पेस्ट इट. ओके, एंड यू यू स्टार्ट. Not able to paste. I am not sure. Just give me a second. Yeah. So what you can do is you can just copy paste the question over here and make sure. You can also do a small trick like. So you can make two notes of it. Like for example, you make one for again polity. यू वॉन्ट मी टू हिंदी. अच्छा सरनजीत, आपको दोनों आंसर्स बनाने हैं, मतलब आप एक नोट बना रहे हो पॉलिटी का और आपने यहाँ पे डिटेल्ड विद सॉल्यूशन या कुछ ऐसा बना लिया, ठीक है? अभी क्या करना है,
ठीक है, और फिर आप गए आपने यहाँ पे सॉल्यूशन कॉपी पेस्ट कर दिया, दिस इज योर सॉल्यूशन नोट, और आपने यहाँ पे मार्क करा कि आपका आंसर है सी। ओके गाइज, अभी स्टार्टिंग में आपको लग रहा होगा कि दिस प्रॉब्लमैटिक, ठीक है, बट क्या होता है धीरे धीरे व्हेन यू एनालाइज स्टार्ट एनालाइजिंग, दिस इज वन ऑफ द टेस्ट राइट। तो अभी आपने 20 क्वेश्चन का ही एनालिसिस स्टार्ट किया है ना, सो ऐसे धीरे धीरे एंड यू कैन डिवाइड इट एज वेल, मतलब जैसे आप आगे चलोगे यू कैन क्रिएट अ डिवाइडर, एंड आपने बोला कि यहाँ पे मेरा जुडिशरी का टॉपिक आएगा, ठीक है, एंड यू कैन इंक्रीज इट लाइक 24 मे बी अपोल्ड समथिंग लाइक दैट। तो जुडिशरी से रिलेटेड जितने भी आप एनालिसिस करेंगे यू कैन डू पुट इट राइट हियर। ओके गाइस, यू कैन अटैच एनी फाइल यू वांट, यू कैन पुट फोटो, चेकबॉक्स, दिस यू विल अंडरस्टैंड इवेंचुअली विद द यूज राइट। बट अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे फोकस करना है कि आप कैसे अपना पॉलिटी का जितना भी क्वेश्चन है जुडिशियल से रिलेटेड एक जगह हो, या जितने भी आपने फॉर एग्जाम्पल मेरी कोई क्लास ली हो है ना, उसमें से आपको कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना हो, ठीक है। अब जैसे ये बॉडीज के अंदर आता है मेरे ख्याल से, है ना, सो यू कैन क्रिएट एन एग्जाम्पल फॉर अ बॉडीज, लेट्स से गाइस यहाँ तक क्लियर है, जस्ट टाइप है वाई, मतलब कि हम अपने नोट्स ऐसे बना सकते हैं। हाँ ऑनलाइन कंफ्यूजिंग, डोना क्या कंफ्यूजन है बताओ गाइस, जिन जिन को समझ में आया टाइप ऑफ वाई, जिनको नहीं समझ में आया डाउट पूछो, इज इट ओनली स्पेसिफिक ऐप, यार ये सारे नोट्स बना सकते हो, और आपको यहाँ पे एक टैग देना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे टैग दिया हुआ है GS1, मैं आपको अपना एवर नोट दिखा रहा हूँ, ठीक है। सपोज करो मैंने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ये मेरे पॉलिटी के नोट्स हैं, ठीक है। अब जितने भी पॉलिटी के नोट्स मैंने बनाए हैं यहाँ पे, वो सारे हैं पिछले 3-4 साल में, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जुडिशी से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, सारे जुडिशियल से रिलेटेड क्वेश्चंस एक जगह आपको कंसोलिडेटेड मिल जाएंगे लाइक दिस। ओके दिख रहा है आपको लोगों को नोट्स के बारे में, टू यूजफुल, आई वांट टू सी मानसी, समझ में आ रहा है गाइस। एक एक क्वेश्चन जितना आप मॉक्स में देते रहते हो, मेरी क्लास में देते रहते हो, यू कैन जस्ट कॉपी पेस्ट, और फिर लास्ट में आप रिविजन के लिए यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे एक टैग आपको मिलेगा, आप यहाँ पे टैग ऐड कर सकते हो प्रीलिम्स एंड कॉन्स्टिट्यूशन, और अगर साथ में कुछ और करना हो तो आप जस्ट टैग में जाओगे, और मे बी आपको खाली प्रीलिम्स की तैयारी करनी है, सो जस्ट गो टू प्रीलिम्स, ये केवल प्रीलिम्स स्पेसिफिक नोट्स हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको पॉलिटी पढ़नी है तो पॉलिटी को मैंने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन से 7-8 मैप्स आप यहाँ पे बना सकते हो। अच्छा बॉडीज यहाँ पे आएंगी, तो कॉन्स्टिट्यूशनरी बॉडीज, फॉर एग्जाम्पल ये वाला क्वेश्चन था यहाँ पे, ये मुझे लग रहा है बॉडीज से रिलेटेड है, तो आई जस्ट कैटेगराइज इट इन द बॉडीज सेक्शन, है ना। आप एक ही नोट के अंदर भी डिविजन कर सकते हो, इट्स अ फ्री ऐप विशाल, इट्स अ फ्री ऐप, है ना। आप अपग्रेड कर सकते हो और फीचर्स के लिए, पर अभी तक मैंने इसमें कोई पैसा नहीं दिया, सो यू कैन सी आई हैव अराउंड, और आपको एक दो एग्जांपल्स और दिखाता हूँ। जैसे सिद्धार्थ शंकर ने, सिद्धार्थ नायक ने मेरे साथ कुछ अपने एवर नोट शेयर किए थे, या अनुष्का ने किए थे, सिद्धार्थ या सौमित्र ने किए थे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप एक तरीका ये भी कर सकते हो, जो सौमित्र ने किया है, उसने यहाँ पे टैग्स बनाने की बजाय एक प्रॉपर नोटबुक बना लिया, ठीक है। सो ये एक नोटबुक आपने जुडिशरी की बना ली, उसमें आप जितने नोट्स हैं वो बना सकते हो, ठीक है। तो ई कोर्ट्स वाले क्वेश्चन हमने यहाँ पे पेश कर लिए, लेकिन इसके साथ साथ आपको यहाँ केवल कॉपी पेस्ट नहीं करना है, ठीक है। जैसे आपने देखा कि मेरे को ई कोर्ट्स का कोई पर्टिकुलर लेक्चर अच्छा लगा या कोई नोट, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ यार, देखो सपोज करो आपने ई कोर्ट्स सर्च करा और कोई आर्टिकल पढ़ा था हिंदू में, अब आपने नोट्स बनाने हैं या है ना, आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक से या उस पर्टिकुलर आर्टिकल से कोई नोट्स बनाना है, सो जस्ट कॉपी पेस्ट दिस एंड पेस्ट इट ओवर हियर। ओके या मानसी, इट वर्क्स इन मोबाइल एज वेल, आप मोबाइल में ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, एवर नोट का ऐप है प्रनेश, ठीक है। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली डाल सकते हैं, और यूजुअली मैं ऐसे करता था, मैं इसको एक्सेसिंग ये कर लेता था, अभी पता नहीं यार वो फीचर होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो मुझे बस यहाँ पे ऐसे दिखेगा, तो मैंने अगर मान लिया इकोड से रिलेटेड 4 आर्टिकल्स पढ़े, तो बस मैं केवल ये 4 आर्टिकल्स का लिंक यहाँ पे डाल लूंगा, और फिर इसको और छोटा करता रहूंगा, मतलब ये सॉल्यूशन है तो इसमें से मुझे कुछ हाईलाइट करना है, कॉस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, ये छोटा करता रहूंगा, ठीक है। बेहा सर इसको मोबाइल पे यूज कर सकते हैं, हाँ अलका मोबाइल पे यूज कर सकते हो,
है ना, मैं मोबाइल वर्जन भी मैंने यूज किया है, एक्चुअली इसमें पड़ा हुआ भी होगा। ठीक है, आपके वो सिंक में हो जाएंगे, बोथ आपका जो ऐप है और आपका जो ऑनलाइन है, दैट वुड बी इन सिंक, और आप उसको ऑफलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है गाइस, ये मैंने आपको शायद सौमित्र का दिखाया है, ठीक है, और आप लोग कोलाबरेट भी कर सकते हो उसमें। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सिद्धार्थ सिद्धार्थ नायक ने मुझे दिया हुआ है कि सर आप एडिटर इन्वाइट करके, मतलब आप एडिट भी कर सकते हो। तो सपोज करो मुझे चार लोगों को एक छोटे ग्रुप में डालना है ना, तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे बस इसको कॉपी करना है और आप लोगों के साथ पेस्ट कर देना। ठीक है, एनीवन कैन व्यू, एनीवन कैन वट एवर योर ऑप्शन है कि अब आपको किसको इनवाइट करना है, वो खाली देख सकते हैं। यहाँ पे आप जिसकी मेल आईडी डालोगे अपने दोस्त की, वो साथ में केवल देख सकता है, लेकिन आपको चाहता है कि आप दो लोग मिलके एक नोट बनाओ। फॉर एग्जाम्पल चार लोग एक सोशियोलॉजी का क्लास बनाना चाहते हैं या सोशियोलॉजी के नोट्स बनाना चाहते हैं, तो कंसोलिडेटेड आप चार लोगों का एक छोटा ग्रुप बना सकते हो, तो कोई भी उसको एडिट कर सकता है जैसे गूगल डॉक्स पे कर सकता है। ठीक है गाइस, अभी वापस आते हैं, एक बार मैं आपको अपनी नोटबुक दिखा दूँ। इसमें कोई डाउट है क्या, ये समझ में आया आपको? और टैग कैसे बनाना है, आपको बस यहाँ पे जाना है और यहाँ पे टैग ऐड कर देना है। तो लेट्स से ये मेरे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आता है, सो आई विल ऐड इट इन द कॉन्स्टिट्यूशन एज वेल एज मुझे लगता है प्रीलिम्स के अंदर भी आना चाहिए, तो मैं प्रीलिम्स के अंदर भी डाल दूंगा। ठीक है, सो अब मैं टैग के अंदर जाऊंगा और मैं खाली प्रीलिम्स डालूंगा या फिर कॉन्स्टिट्यूशन डालूंगा, तो मुझे ये सबसे ऊपर दिखेगा जो मैंने सबसे पहले एडिट किया होगा, आई गेस, या सबसे नहीं, एक सेकेंड। जुडिशरी ये है ना, एक सेकेंड। क्वालिटी विद सॉल्यूशन आना चाहिए टैग्स के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन में क्वालिटी आ क्यों नहीं रहा है, एक सेकेंड रुको, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ ही आ रहे हैं, एक बार रिफ्रेश कर लेगा। नहीं नहीं राहुल, कोलैबोरेट मैं अपना नहीं करूंगा, मैं आपको अपना नोट दे दूंगा, एडिट नहीं कर पाओगे आप, व्यू कर पाओगे, मोबाइल से भी हो जाएगा। नेहा सीमा, मोबाइल से भी आप एवर नोट का ऐप डाउनलोड करोगे तो मिल जाएगा। ठीक है, हाय जागृति, हाय सरनजीत, जिसके पास लैपटॉप नहीं है वो मोबाइल यूज कर सकता है। हाँ सरनजीत, मोबाइल पे नोट पढ़ना इजी होगा, नोट बनाने के लिए अच्छा। और आप इसको ना फोन पे एक और दो एडवांटेजेस होते हैं, है ना, इसमें अगर आप जाओगे ना तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा अपने आप से एडिट करने का, आई गेस, एक सेकेंड दो यार। इसमें एक ऑप्शन होता है कि आप अपने आप से भी लिख सकते हो, मतलब आप अपने हैंड रिटन नोट्स भी बना सकते हो। ठीक है, मेरी हेल्प से वो ऑप्शन होता है यार, मैंने बहुत टाइम से ना अपडेट नहीं करा है, तो आई एम नॉट श्योर एक्चुअली, लेकिन आप फोन में ओपन करोगे ना तो आप अपने हाथ से एज ए टैप, मतलब जैसे वो क्या बोलते हैं उसको, स्टाइलस की तरह भी यूज कर सकते हो। ठीक है, तो आपको कहीं कुछ एडिट करना है तो वो भी आप कर सकते हो, और इसमें एक अच्छा पॉइंट होता है, आप रिमाइंडर डाल सकते हो। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसको मैंने एक रिमाइंडर डाला हुआ है यहाँ पे, है ना, अब मुझे सपोज करो ये मैंने आज पढ़ा है आर्टिकल, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स मुझे रिवाइज करना है। ठीक है, अब मैंने बोला कि आज से मुझे 3 दिन बाद का रिमाइंडर डालो, अरे यार ये तो पुराना है, देखो अगस्त 2016 का लगा हुआ है, ठीक है, मैंने बोला कि मुझे 16 तारीख को आप है ना 9:30 बजे रिमाइंडर कर दो, सो ये 16 जुलाई को अपने आप में कोई रिमाइंडर डाल देगा। ठीक है, सो आप क्या कर सकते हो, उसको रिवाइज कर सकते हो कि यार अच्छा मैंने फंडामेंटल राइट्स एक हफ्ते पहले पढ़ा था, अभी मेरा रिमाइंडर आ रहा है, और यहाँ पे आप जाके डायरेक्टली सारे रिमाइंडर्स गो थ्रू कर सकते हो कि अच्छा ये रिमाइंडर्स मेरे आउटस्टैंडिंग है, तो ये सबसे लास्ट में रिमाइंडर है, ये उससे पहले एक रिमाइंडर है। ठीक है गाइस, अब आप देखो इसको मैंने कई सारे टैग्स के अंदर डाला हुआ है, GS2 के अंदर, प्रीलिम्स के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, इवन IGP जो मेरा ऑप्शनल था उसके अंदर भी डाला हुआ है। गाइस समझ में आ रहा है, थोड़ा बहुत कमी लोग आए हैं वैसे, एक सेकंड, कुछ खुद से भी लिखना हो तो लिख सकते हैं, हाँ आप खुद भी लिख सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं। जैसे ये मैंने कोई पर्टिकुलर YouTube का चैनल देखा होगा या वीडियो देखी होगी, तो मैंने उसके अंदर यहीं पे डाल दिया। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है ना, आप जितना भी यहाँ पे हेडिंग दोगे ना, ट्राई टू मेक इट फ्रॉम द सिलेबस। ठीक है, जितना आपका सिलेबस का सब टॉपिक है उसके हिसाब से नोट बनना चाहिए, तो आइडियली आपके जितने नोट्स होने चाहिए एवर नोट पे, दैट शुड बी इक्वल इन टू जितने भी सब टॉपिक्स हैं। फॉर एग्जाम्पल GS1 में 15 टॉपिक्स हैं, GS2 में 20 टॉपिक्स हैं, तो टोटल आपके और सबके मिला के लेते 20 टॉपिक हैं, सब टॉपिक समझ रहे हो ना गाइस, तो आप सब टॉपिक्स के 80 टॉपिक्स होने चाहिए आपके टोटल नोट्स, एक्चुअली 126 नहीं होने चाहिए। ठीक है, मेरी थोड़ी डुप्लीकेसी ज्यादा थी क्योंकि मैं प्रीलिम्स के थोड़े अलग बनाता था,
गाइस समझ में आ रहा है? हाँ ना मे भी? जल्दी से एक बाय टाइप कर दो गाइस, एक बार आप ऐप में डाउनलोड करके देना। ऐप में ना ऑप्शन होता है आपके पास कि आप किसी नोट पे ना मैं आपको दिखाता एक्चुअली शायद आप क्लिप्स वगैरह करके देखो, आप एडिट नोट करने चाहोगे ना सो आपके पास ऑप्शन भी होता है एडिट के पास। ठीक है, हाँ जी विशाल है। ठीक है, किसी यशवंत आपने दोनों टाइप करा है, वाई और एन टाइप किया है। सौमित्र को नहीं आ रहा है समझ में? सौमित्र कोई डाउट है तो बताओ गाइस, किसी को कुछ पूछना है तो पूछो मुझे कंप्लीटली। सर टैग्स कैसे क्रिएट करेंगे? टैग्स में कुछ नहीं होता, यहाँ जाके बस आपको टाइप करना होता है। जैसे सपोज करो कि हमने नया एवर नोट बनाया है, और मैं आपको ये अलग बनाने के लिए इसलिए कह रहा हूँ कि सपोज करो आपको लास्ट में रिविजन करना है, तो आपको बस यहाँ पे जाके क्वेश्चन डालने हैं और इसका प्रिंटआउट ले सकते हो आप। ठीक है, तो पॉलिटी के सारे क्वेश्चन आपके एक जगह प्रिंटआउट मिल जाएंगे, है ना। और मैं आपको यहाँ पे अन अकेडमी के जो टेस्ट है ना उनके बारे में भी बताना चाह रहा था कि जैसे सपोज करो आपको टेस्ट सीरीज में गया और आपने अन अकेडमी की चैंपियनशिप वाली टेस्ट सीरीज ली, ठीक है, अब लेट्स से आपको एनवायरनमेंट रिवाइज करना है। ठीक है, अच्छा नोटिस होने के लिए सर ये नोट्स कैसे ओपन होंगे? प्रीत कौर आपको अपना एवर नोट पे लॉग इन करना है, मे बी जस्ट सिंपल अपना जो भी आपका क्या कहते हैं गूगल या फेसबुक से लॉग इन कर सकते हो। ठीक है, अब देखो यार मेरे नंबर वगैरह मत देखना आप लोग, ठीक है, एक सेकंड रुको। हाँ हाँ अलका आप बिल्कुल हैंड रिटन अपने हाथ से भी लिख सकते हैं, लेकिन हाथ से फोन में ही चलेगा, लैपटॉप पे नहीं चलेगा। ठीक है यार, इसमें शायद सेक्शन वाइज नहीं आ रहा है अभी, सेक्शन वाइज शायद बाद से आने लगा है। ठीक है, पर इसमें भी वरना आप सेक्शन वाइज भी चल सकते हो कि अनआंसर्ड मेरे ये वाले क्वेश्चन थे, इनकरेक्ट मेरे वाले क्वेश्चन थे। तो सपोज करो ये वाला एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है, यहाँ पे ना फर्स्ट वाले मॉक में मृणाल सर ने डिसेबल भी किया हुआ था। ठीक है, मैं एक दो नए वाले टेस्ट लेके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, देखो यहाँ पे शायद ऐप अपडेट हुआ था ना, तो अगर आप यहाँ पे सॉल्यूशन देखोगे तो यहाँ पे आपको ये चीज मिलेगी कि आप सेक्शन वाइज डिसाइड कर सकते हो। जैसे आर्ट एंड कल्चर आपका वीक है, ठीक है, तो आप खाली आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस एनालाइज करो और उसको कॉपी पेस्ट करो अपने आर्ट एंड कल्चर के एवर नोट पे। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये है क्लासिकल डांस है, ठीक है, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं। ठीक है, ये एक डांस का है, अब आप इसका क्वेश्चन सही है गलत है अच्छा है तीनों कैटेगरी में आप कॉपी पेस्ट करके रख सकते हो कि आपको लगेगा कि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है मुझे बाद में याद नहीं रहेगा या मेरा तुक्का लगा था, है ना। तो आप जाओ और आराम से यहाँ पे आर्ट एंड कल्चर का टैग खोलो। आर्ट एंड कल्चर के अंदर भी आपके कई सारे डिविजन होने चाहिए कि पेंटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन में एक जगह डालूंगा, है ना, एंशियंट मीडिवल से रिलेटेड यहाँ डालूंगा, जैनिज्म बुद्धिज्म के अगर आप देखोगे तो सारे क्वेश्चन यहाँ पे एक साथ मिलेंगे। और है ना, ये एक क्वेश्चन मैंने डाला उसका सॉल्यूशन मैंने डाला, ठीक है, ये शायद 2011 का क्वेश्चन है। तो जैनिज्म बुद्धिज्म से रिलेटेड आप जब भी रिवीजन करने जाओगे आपको बस यहाँ पे जाके केवल आराम से स्क्रोल डाउन करना है और देखना है कि कितने क्वेश्चन मैंने आर्ट एंड कल्चर के करे हैं। तो अगर आप मेरी 100 110 क्लासेस को यहाँ पे कैटेगराइज करके रखोगे तो आप हमेशा रिवाइज कर पाओगे। ठीक है गाइस, रिमाइंडर क्लियर है, टैग क्लियर है, जस्ट टाइप अप वाई। टैग में किसी को कोई दिक्कत है क्या? अंकित मैंने नंबर्स नहीं देखा, नंबर्स एज इन कोई बात नहीं यार, नंबर से मैंने तो कोई फर्क नहीं, डाउनलोडिंग अच्छा है। ओके गाइस, जस्ट टाइप है वाई अगर टैग्स क्लियर है ना, टैग से देखो कितना आसान रहता है, आर्ट एंड कल्चर का टैब और मेरे 5-6 टैब एक साथ खुल गए। अब मुझे पेंटिंग चाहिए तो पेंटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन ये रहे, ठीक है, और कोई और आप इसे अपने हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं। तो पेंटिंग्स में हमने जितने भी क्वेश्चन करे हैं उसका पूरा पेंटिंग्स का एक जगह आपको सॉल्यूशन दिख जाएगा। और आप ऐसे यहाँ पे अपनी पिक्चर्स भी डाउनलोड, मतलब मैं यूजुअली पिक्चर्स डालता था, फॉर एग्जाम्पल कुछ यूपीएससी आप डालो पेंटिंग्स, ठीक है, और आपको लेट्स से ये कालीघाट पेंटिंग है, ठीक है, इसको कॉपी करना है सिंपली
और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देना है बस, सिंपली आपका वो पेंटिंग्स भी आपके चलती रहेंगी। एवरीथिंग इज क्लियर, विशाल को समझ में आ रहा है, ठीक है। सिद्धार्थ नायक आपके आंसर्स नहीं आ रहे हैं। सौमित्र, अच्छा गाइस समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, कैसे करना है? और यार लाइक कर देना यार, आप लोग सब देख रहे हो, लाइक तो कर दो कम से कम। आप लोग लाइक भी नहीं करते हो यार, इट्स अ फ्री सेशन ओनली, है ना। थम्स अप देना होता है ना, थम्स अप याद दिलाना पड़ता है मुझे। गाइस यहां तक समझ में आया, आप इसमें इमेजेस भी लगा सकते हो, ठीक है। आप इसमें अपनी इमेजेस लगा सकते हो और इसके साथ साथ आप अटैचमेंट्स भी दे सकते हो। यार आई एम नॉट एबल टू सी व्हाई, शशिधर सर इससे इजी वर्ड में फोल्डर बन जाएंगे, उसमें पेस्ट कर सकते हैं। सुरंजीत एक्चुअली क्या होता है ना, उसमें कैटेगराइजेशन नहीं मिलेगा, है ना। आपको बार बार देखना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, रिमाइंडर्स का ऑप्शन नहीं होगा, है ना। कॉपी पेस्ट करना हो सकता है आसान हो, है ना, लेकिन वो इतनी जल्दी फोन पे और इस सब जगह पे सिंकअप नहीं मिलेगा। पीडीएफ ऐड हो जाते हैं अधिकतर, कोई दिक्कत नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ से कोई अटैचमेंट डाउनलोड करना है, तो आप अटैचमेंट्स भी डाउनलोड कर सकते, मतलब अटैच कर सकते हो, ठीक है। आई लाइक भावना किए हैं, गॉट इट, आई डिड सर। विशाल रिसेंटली मूवी देख के, अलका क्या बातें कर रहे हो, हम तो रोज कर देते हैं लाइक, थैंक यू लाइक, हाँ फॉर लाइकिंग जागृति। विशाल सर कर दिया लाइक पहले ही, ओके ऑलरेडी थम्स अप, ओके सीमा। ऑनलाइन एक्सेस भी नहीं है अनिल, ऑनलाइन एक्सेस होता है इसमें, ऑनलाइन एक्सेस होता है, यहाँ से आप अटैच भी कर सकते हो, ठीक है। ओवर द पीरियड एटलीस्ट आपको एक हफ्ता करना चाहिए। अच्छा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन यहाँ से जैसे अभी हमने पहले किया था, यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना कि ये आपको लग रहा है कोई पेंटिंग से रिलेटेड है या डांस से रिलेटेड है, तो आप डांस, अगर आपको कुछ नहीं भी मिल रहा है गाइस तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो, ठीक है। आपको एवर नोट या कोई पर्टिकुलर नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ डांस में सर्च कर लो और वो आपको बता देगा कि आपने आर्ट डांसेस से रिलेटेड जो चीजें हैं वो इन इन एरियाज में डाली हुई हैं, ठीक है। हाँ कोई बात नहीं यार, मैं आपको सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि इसके क्या बेनिफिट्स हैं, है ना, और आप इसको अपने डिस्क्रिप्शन से यूज करिएगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे डांस फॉर्म से रिलेटेड सारा डाटा डेटा मेरा यहाँ पे है, तो मैं यहाँ पे भी डाल सकता हूँ। कहीं समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत, ठीक है। आप डिवाइडर्स भी डाल सकते हैं हर क्वेश्चन के बीच में, वो डिपेंड करता है आपको कैसे कंफर्टेबल है। और आपने डाला कि ये क्वेश्चन मैंने सही किया है या मैंने स्किप किया है, ठीक है, स्पेशली जो गलत किया है या पेंटिंग से रिलेटेड है कुछ। चले आगे बताऊं मैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया कि आपको एनालिसिस कैसे करना है अपने मॉक्स का। अब मॉक्स के एनालिसिस में कोई डाउट है तो बताओ। जितने भी मॉक्स आपने ऑनलाइन दिए हैं, तो आपके पास 12 मॉक्स यहाँ पे फ्री हैं अनअकैडमी पे। ठीक है, और आप यहाँ पे जाओगे अनअकैडमी पे क्लिक करोगे, ठीक है, और यहाँ पे टेस्ट सीरीज आएगी, ठीक है गाइस। तो ये टेस्ट सीरीज में आप लोगों के पास ये सब फ्री है, ये 4 एरियाज फ्री सेक्शन के हैं, ठीक है, ये आपको फ्री मिलेंगे। तो आप कोई भी, जैसे ये 12 मॉक्स फ्री हैं सिद्धार्थ, आपने करे हैं 12 के 12, है ना, यहाँ 12 मॉक्स फ्री हैं, यहाँ भी 15 मॉक्स फ्री हैं, है ना, कुछ सीसैट का डेटा है, यूपीएससी का है, मतलब फ्री चैंपियनशिप है, तो इनका एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉक देने से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका एनालिसिस, ठीक है। हाँ 19 मॉक्स, 12 और 7, 19, और प्लस T20 वाले भी अगर आप देखना चाहो, छोटे छोटे मॉक्स हैं, ठीक है ना, तो उन मॉक्स का एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने भी मॉक्स आपने दिए हैं। यहाँ पे टेस्ट सीरीज, जैसे आप अनअकैडमी पे लॉग इन करोगे ना सरन जी, जैसे ही आपका होम पे जाएगा, यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज मिलेगा, ठीक है। और एक चीज और यार, ये फ्री क्लासेस एंड टेस्ट भी आपको एक्सप्लोर करना चाहिए, इसमें भी बहुत अमेजिंग कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप फ्री क्लासेस एंड टेस्ट पे जाओगे ना, तो उसके नीचे पॉपुलर कोर्सेज है ना, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जैसे ये क्रैश कोर्स है मॉडर्न इंडिया का, जैसे मेरे को एंशंट का चाहिए, है ना, तो आप लोग ऐसे भी जा सकते हो कि एंशंट मिडिवल के फ्री कोर्स। या पीडीएफ अपलोड करने के लिए ना आपको यहाँ जाना है, इंसर्ट में और अटैचमेंट डालनी है, ठीक है,
तो आप यहाँ पे अटैच कर सकते हो, मैं आपको कोई सैंपल अटैच करके भी दिखा देता हूँ, पर मेरे पास पीडीएफ बहुत भारी भारी होंगी। ठीक है चलो, गाइस फोकस कर लो, बाद में डिस्कस कर लेना, मुझे बता दो डाउट है तो, कोई किसी का कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। किसी ने थम्स डाउन भी दिया है, बहुत ही सही। ठीक है तो आपका जो पीडीएफ है वो यहाँ पे अटैच ही हो गया, देख रहे हो आप, ये आपका पीडीएफ अटैच हो गया। ठीक है कोई डाउट है तो बताओ, और इसको आप डिलीट भी कर सकते हो। ये आपको अटैचमेंट की भी तरह दिख सकता है। ठीक है गाइस, और ऑफलाइन कैसे कंसोलिडेट करते हैं, आप ऐप में कर सकते हैं प्रियांशु, है ना, आप ऑफलाइन अपने ऐप में कर सकते हैं। उसके लिए मेरे ख्याल से आप इसका ऐप डाउनलोड कर लीजिए, मैंने ऑनलाइन ही करा है शुरू से। ठीक है आगे बताएं, T20 वेलेस करना पड़ेगा, हाँ करना पड़ेगा, एनालिसिस सबका करना है अंकित। ठीक है विशाल आगे बता रहा हूँ, मानसी नो डाउट क्लियर, ऑफलाइन कैसे कंसोलिडेट करते हैं मैंने बता दिया, मैंने तो नहीं दिया है। डिसलाइक मस्ट बी अ टिकटॉक सेलिब्रिटी, पीडीएफ इंसर्ट करना हेक्टिक, नहीं यार हेक्टिक नहीं अंकित, अंकित बिल्कुल बहुत ईजी है ना, पर आप ज्यादा ज्यादा चीजें मत करेगा, और आप नॉर्मली इसको डिलीट भी कर देंगे तो डिलीट भी हो जाएगा, बहुत आसान रहता है सर। इट मीन्स हमारा चैनल पॉपुलर हो रहा है अगर 1 अनलाइक भी है तो। ठीक है मानसी चलें आगे, ये एनालिसिस पार्ट समझ में आ गया सबको। ठीक है जो भी आप मॉक दोगे उसका एनालिसिस सेक्शन वाइज करना, ठीक है हिस्ट्री करना है, ज्योग्राफी के कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, उसके अंदर भी वर्ल्ड ज्योग्राफी है। ठीक है तो अब जैसे एक आपको टैग, मैंने आपको रिमाइंडर दिलवा दी, यार एक पेन दे, क्या क्या हो गया हमारा मैं एक बार कवर कर लेता हूँ। ठीक है हमारा टैगिंग हो गया है ना, एनालिसिस पार्ट हो गया गाइस। ठीक है मॉक एनालिसिस में किसी को डाउट है क्या, दो पार्ट में, टैग क्लियर हो गया, मॉक एनालिसिस क्लियर हो गया। ठीक है ये जैसे मेरे ख्याल से शेयर्ड है, मैंने आपको शेयरिंग भी बता दिया। ठीक है आपको अपना ऐप शेयर कैसे करना है, मतलब अपना नोट, आप अपनी पूरी नोटबुक भी शेयर कर सकते हो, जैसे ये मेरी पूरी नोटबुक है, दिस इज कंप्लीट नोटबुक, उसमें 126 नोट्स हैं, और आप कोई पर्टिकुलर नोट्स भी शेयर कर सकते हो कि मुझे केवल यही यही पर्टिकुलर नोट को शेयर करना है, तो मैं यही पर्टिकुलर शेयर कर सकती हूँ। अगेन यहाँ पे ऑप्शन दे सकते हो आप, एडिट करने का भी ऑप्शन होता है, केवल व्यू का भी ऑप्शन होता है, तो आपको अगर मैं शेयर करूंगा तो आपको खाली वो मिलेगा, केवल व्यू का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है गाइस मैं एग्जाम्पल के लिए आपको दे भी देता हूँ, एक सेकेंड दो, मैंने पूजा को एक शेयर किया तो वो यहाँ पे चैट में डाल देगी। ठीक है टैग रिमाइंडर एनालिसिस शेयरिंग भी हो गया। ठीक है हाय खुशी, टेस्ट सीरीज का पीडीएफ यार मुझे पता नहीं है, मिलता होगा मेरे ख्याल से गाइस, इसमें पीडीएफ मिलता होगा, नहीं मिलता है। हाय कश्यप, और कोई डाउट है अगर नोट से रिलेटेड तो बताओ, आपको शेयर कैसे करना है, आपको अपडेट कैसे करना है, कुछ एवरनोट के लिए आप शॉर्टकट बना सकते हो, जैसे ये मेरा कुछ शॉर्टकट है। ठीक है मैंने एथिक्स इंटीग्रिटी मुझे अभी करना था तो मैंने यहाँ पे सारे उसके वो डाल दिए कि मेरी ये स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, ये टॉपर की स्ट्रैटेजी मेरे को यहाँ लिंक पे मिलेगी। ठीक है ये मेरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एक डिफॉल्ट फाइल है। ठीक है ये पूरा सिलेबस मेरे पास होना चाहिए, ये सोर्सेज ज्ञान ऐसे सब कुछ आपको, ये मैंने केवल लिंक्स डाल रखे हैं, तो मैं यहाँ लिंक पे क्लिक करूंगा ना गाइस तो वो अपने आप से लिंक खुल जाएगा डायरेक्टली कि अच्छा मैंने ये वाला टॉपिक, ये वाला गुड लीडरशिप का कोई एग्जांपल यहाँ से पढ़ा हुआ है, तो बस मुझे यहाँ से जाके एक बार एवरनोट पे सर्च करना है। मैंने आपको लिंक्स इंसर्ट करना बता दिया, पीडीएफ बता दिया, ठीक है डिवाइडर भी मैंने आपको बता दिया है ना, मिलता होगा तो यार आप डाउनलोड कर लेना, मुझे पता नहीं है श्योरली मिलता होगा कि इसका आप पीडीएफ कैसे डाउनलोड करते हो। ठीक है मे बी फोन में भी नहीं दिख रहा, तुम एक जगह फॉलो, फोन में एक कोई बात नहीं, ऊपर तो दिख रहा है क्या, फोन में दिख रहा,
इसमें नहीं देखा वो, इसमें इसमें किसी में देखा ठीक है यार मैं देख मेरे को नहीं नहीं सीमा अभी एंड नहीं हो रहा नहीं नहीं गाइस दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है जस्ट गिव मी अ वाई गाइस हाय साइना अनिल वाई ओके शशिधर इज देयर सीमा ओके हाय थेलमेस थेलमेस नोट बनाया आपने आई गेस थोड़ा मॉक हो गया होगा अभी सरनजीत को कोई डाउट है सिद्धार्थ नायक मृत्युंजय इज देयर खुशी फाइनली विदाउट एनी शर्ट दिखे आप नहीं यार जूम कॉल में हम लोग दिखते रहते हैं हाय राधा ओके यशवंत इज देयर आदित्य राजपूत अलका हेल्पर रिव्यू आप दिख रहे हो ठीक है सरनजीत मैं दिख रहा हूँ अभी स्टार्टेड विद एवरनोट गाइस काफी फायदे होते हैं आपको शॉर्ट टर्म में लगेगा कि आपको फायदा नहीं हो रहा है ये टाइम है बट मॉक्स के एनालिसिस करने में बहुत हेल्प होता है ठीक है जितने भी आप मॉक्स का डिटेल एनालिसिस करते हो ना आप यहाँ पे कैटेगराइज करके रख सकते हो ये शॉर्टकट समझ में आ गया ना किसी भी एवर नोट को आप यहाँ पे वो बना सकते हो जैसे ऑप्शन होता है ना स्टार का जैसे आपकी चार्ट में आप स्टार करने का ऑप्शन होता है यहाँ पे भी उसका एक ऑप्शन होता है एक सेकेंड देखो स्टार करने का ऑप्शन होता है आप फाइंड आप नोट के अंदर भी सर्च कर सकते हो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है लेकिन आपने पार्लियामेंट में बहुत सारे क्वेश्चंस लिख दिए तो एक आपको कुछ पर्टिकुलर चीज सर्च करना है तो आप वहां पे सर्च भी कर सकते हो ठीक है ठीक है और क्या बताना है यार इसमें और हाईलाइट करते चलना यार गाइस है ना इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर वाला हमने क्वेश्चन किया था ना तो उसके आपको कुछ चीज इंसर्ट करनी है तो आप ऐसे उसको हाईलाइट करके चलते रहना गाइज ये डाउट क्लियर हो गया ना कि हमको एनालिसिस कैसे करना है इधर भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जब मॉक दो तो उसका एनालिसिस सेक्शन वाइज करो देखो कौन से सेक्शन में खराब परफॉर्म कर रहे हो और ऑनलाइन मैंने आपको एक लिंक भी दिया हुआ है ना तो आप वहां से भी चेक कर सकते हो ठीक है मिस कर रही हूँ यार मैम की सीसेट क्लास भी बहुत जल्दी आ जाएगी कोई और डाउट है तो पूछो यार जल्दी से रिमाइंडर्स मैंने बता दिया आपको लिंक बता दिया पीडीएफ बता दिया और बताओ नोट पे कोई दिक्कत हो तो सौमित्र सिद्धार्थ इट्स लाइक नॉर्मल वर्ड या हाँ ऑलमोस्ट वर्ड की तरह ही है और आप यहाँ पे टैग्स क्रिएट कर सकते हो और क्या बताना मुझे आपको कोई मेरा पर्टिकुलर सेक्शन देखना हो तो आप बता दो जैसे हम लोग एनवायरमेंट का देख सकते हैं ठीक है तो एनवायरमेंट के लिए हमारे पास जितने एवर नोट हैं मतलब मैंने ऐसे कैटेगराइज किया होता है कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड टॉपिक्स यहाँ हैं ठीक है तो सारा जितना मेरे पास लिंकेजेस हैं डेटा है और यार ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है पहले मैं देखता था तो ऐसे भी आप स्क्रीनशॉट्स लेके भी इंसर्ट कर सकते हो ठीक है गाइस मतलब थोड़ा पिक्चर्स के थ्रू याद करने की कोशिश करना आसान रहेगा हाँ फोन में हाईलाइट कर सकते हो अपने पेन से अपने हाथ से हाईलाइट कर सकते हो काफी अच्छा रहता है ठीक है कोई डाउट है आगे बताओ मैंने आपको काफी हद तक बता दी चीजें तो आप इनको जब इस वाले हिसाब से करते हो ना एंड मोमेंट पे रिवीजन के लिए बहुत अच्छा रहता है ठीक है गाइस टैग के अंदर मेरे पास एनवायरनमेंट जब मुझे बस एनवायरनमेंट पढ़ना है अभी ठीक है अभी मैं खाली एनवायरनमेंट करना चाहता हूँ एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी करना चाहता हूँ तो मेरे एनवायरनमेंट के सारे क्वेश्चन आ गए अब मैं सारे मॉक्स में केवल एनवायरनमेंट पढ़ना चाहता हूँ तो मैं अपने एवरनोट पे जाके केवल एनवायरनमेंट पढ़ूंगा कि अच्छा सारी वर्ल्ड ट्रीटीज जितनी भी ट्रीटीज हैं वो मैंने यहाँ डाल दिया है ठीक है क्लाइमेट एक्शन प्लान है ना उसकी डिटेल्स डाल दिए कि अच्छा देखो मैंने आपको बताया था ना कि मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड का क्राइटेरिया क्या होता है या फिर रामसर का क्राइटेरिया क्या होता है तो मैंने यहाँ से हाईलाइट कर लिया ठीक है फिर और कोई क्वेश्चन आए अच्छे क्वेश्चन मुझे कहीं दिखे मे बी किसी टेस्ट में मिले अनअकैडमी में मिले किसी क्लास में मिले उसका भी मैं स्क्रीनशॉट लेके डाल सकता हूँ अगर मुझे पीडीएफ में नहीं कर पा रहा यार है शायद थोड़ा सा लिमिट है बट मैंने बहुत सारे मेरे चार साल के नोट्स हैं तो आप समझ लो आप खत्म नहीं कर पाओगे ठीक है अभी शायद कोई पॉलिसी चेंज हो गई तो मुझे पता नहीं है बट मोस्ट लाइकली आप नहीं आपके पास सफिशिएंट स्पेस रहेगा ठीक है उसके बाद आप मंथली प्लान भी ले सकते हो पर वो रहता है कि अगर आपको तीन डिवाइसेस पे चलाना हो स्टोरेज ज्यादा बढ़ानी हो हाँ हाईलाइट वगैरह सब कर सकते हो जो मैंने यहाँ करके दिखाया फोन में एडिशनली कर पाओगे कम नहीं कर पाओगे
अच्छा 30 MB का पीडीएफ लिमिट है। हाँ कुछ यार पीडीएफ के लिए लिमिट हो सकती है, तो 1 MB की बहुत अच्छी फाइल डाल सकते हो यार आप एक पर्टिकुलर उसके लिए। विशाल और फॉक्सीट पीडीएफ मेकर होता है अंडरलाइन और हाईलाइट ऐड करने के लिए। थैंक यू सीमा, देर इज अ लिमिट बट यू वॉन्ट। या आया विशाल, क्लास के बाद ट्राई करते हैं फोन में आप। हाँ कोई दिक्कत है कि तो आप मुझे बताना यार, एवर नोट से रिलेटेड। और मैंने आपको मॉक का एनालिसिस करना भी यहाँ पे बता दिया कि जब जैसे आपने एनवायरनमेंट इकोलॉजी करा तो उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस, लेट से मेरा कोई क्वेश्चन गलत हुआ होगा, ये क्वेश्चन मेरा गलत हुआ है तो मुझे ये स्पेशली हाईलाइट करना है, ठीक है। इसके अंदर भी आप यहाँ पे एक सब सब डिविजन कर सकते हो कि मेरे इनकरेक्ट वाले मुझे इस सेक्शन के अंदर दिखा दो, है ना। तो एनवायरनमेंट इकोलॉजी के अंदर जितने मेरे क्वेश्चन गलत हुए हैं वो मैंने फॉर श्योर एनालाइज करके कॉपी पेस्ट करने की क्यों गलत हुआ है, ठीक है। और एक तरीका मैंने आपको बता दिया कि हमेशा याद रखना कि हमेशा क्वेश्चन अलग पेश करना और आंसर्स अलग पेश करना, तो ये आपका डिटेल नोट हो जाएगा। लेकिन ये वाला जो नोट है ये आप प्रिंटआउट ले सकते हो बाद में, ठीक है गाइस। जब लास्ट में आपके पास 100 क्वेश्चन 50 क्वेश्चन होगा तो सारे क्वेश्चन अच्छे आपके एक जगह मिल जाएंगे आपको। अनिल मैं शेयर कर दूंगा ग्रुप में भी, आज शेयर कर दूंगा, ठीक है। यार पूछो जो मैंने लिंक भेजा ना वो शेयर कर दूंगा एक बार। अभी मैंने मोबाइल पे ये एवर नोट शेयर किया। हाय उज्ज्वल, ठीक है गाइस चले। और कुछ आपको पूछना हो तो बताओ, रिमाइंडर्स मैंने आपको बता दिए। और क्या रहता है यार, है ना, पोस्ट कैसे करते हैं, जैसे प्रीलिम्स के कुछ क्वेश्चंस दिखा देता हूँ मैं आपको अपने, ठीक है। तो मैप्स आप एक जगह इंसर्ट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट आप इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे ये क्वेश्चन हमने शायद क्लास में करे हैं, है ना। आई रिमेम्बर दिस, ये क्वेश्चन मैंने आपसे इडलिप का पूछा है, तो आप उसे अंदर हाईलाइट करके यहाँ लिख सकते हो कि अच्छा ये ऐसे ऐसे है, ठीक है। और अगर आपको प्रॉब्लम रहेगी ना तो आप मुझे बता देना। हाय दीपांकर, है ना, हाय दीदी। सो हम दोबारा आ जाएंगे और दोबारा क्लास ले लेंगे इन टर्म्स ऑफ फोन के लिए अगर आपको चाहिए होगा, ठीक है गाइस। तो आप इस पे एनालिसिस जरूर करेंगे, अपने नोट्स बनाएंगे, मेरी क्लास से नोट्स आप जरूर बनाएंगे, ठीक है। जितने क्लासेस आप अटेंड कर रहे हो ना उसको आप रिफ्रेश करके उसका स्क्रीनशॉट लेके आप यहाँ लगा सकते हो, एक बार देख लेते हैं। जैसे लेट्स से ये वाली स्पेशल क्लास थी 11 जुलाई के लिए, ठीक है। और आप पीडीएफ भी देख सकते हो, नहीं तो क्लास के स्क्रीनशॉट भी लगा सकते हो। मेरे ख्याल से पीडीएफ देखना आसान रहेगा। नेहा है, खुशबू, अनीश, प्रिया, आदित्य, नेहा, खुशबू। ठीक है, मतलब वहां से भी मैं आपको बताना चाह रहा था, आप स्क्रीनशॉट्स लेके क्वेश्चन लगा सकते हो अगर पेस्ट नहीं कर पाना तो, ठीक है गाइस। हाय तरा गाइस, कोई और डाउट है तो जल्दी पूछो यार, मैं आपको शेयर कर दूंगा, अभी ग्रुप में शेयर कर दूंगा। इसमें किस कैसे शेयर करना है, शेयरिंग बता दिया मैंने आपको, एनालिसिस बता दिया, टैग बता दिया, लिंक, पीडीएफ, रिमाइंडर। यार पर्टिकुलर टॉपिक आप यहाँ एवर नोट पे भी सर्च कर सकते हो और एक नोट के अंदर भी सर्च कर सकते हो, ठीक है। एक नोट के अंदर भी अगर आपको कुछ सर्च करना है, लेट्स से मुझे इडलिप सर्च करना है ना, मैंने यहाँ पे कोई क्वेश्चन डाला था तो यहाँ पे भी मुझे डायरेक्टली मिल जाएगा, ठीक है। और अनअकैडमी पे यार आपको कुछ सर्च करना है तो देखो मैंने आपको ये बता दिया कि आपको मॉक का एनालिसिस कैसे करना है, आपको टेस्ट सीरीज फ्री वाली कहाँ मिल जाएंगी वो ये चारों आपको एक साथ मिल जाएंगी। तो 12 मॉक्स यहाँ पे फ्री हैं, 7 मॉक्स यहाँ पे फ्री हैं और शायद 15-16 मॉक्स यहाँ हो चुके हैं, ठीक है। और सी साइड के तो मॉक्स अलग ही हैं। अच्छा एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो क्विक कोर्सेज होते हैं ना यार, ये मेरे होंगे, एक बार मैं आपको शेयर कर दूंगा, ये बहुत अमेजिंग है, जितने फ्री कोर्सेज पड़े हुए हैं, है ना, अनअकैडमी पे, तो ये सारे फ्री कोर्सेज हैं, ठीक है। तो आप चाहोगे तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा पुराने टाइम्स के, जैसे एंशियंट मिडीवियल, आपको क्रैश कोर्स करना हो, है ना, तो खाली ये आप छोटे छोटे कोर्सेज कर सकते हो, है ना। वो एंशियंट मिडीवियल का क्रैश कोर्स हो जाएगा जब आपको डर लग रहा हो या नहीं आ रहा हो या जो टॉपिक आपने कम अच्छे से प्रिपेयर किया, ठीक है। सो आई शेयर दीज लिंक्स विद इन द ग्रुप इटसेल्फ। सर सभी पीडीएफ को एक पीडीएफ करने के लिए क्या करें, आई मीन टू मर्ज डिफरेंट पीडीएफ। यार मर्ज करने के लिए मुझे कोई ऐप होगा, आई एम नॉट श्योर, ठीक है। दीपांकर टेलीग्राम का कौन सा ग्रुप है यार, मेरा टेलीग्राम का ग्रुप आप लोगों को नहीं पता है क्या, भेजो ना यार ग्रुप में।
अभी मैं शेयर कर देता हूँ यहीं पे। ठीक है गाइस, चलें, कोई डाउट तो नहीं है, वी कैन एंड दिस राइट। और मैंने आपको बता दिया मेंस के, जितना आप लोग मेंस के हिसाब से बनाओगे ना उतना अच्छा रहेगा। देखो है ना, ये क्या टॉपिक है, सब हेडिंग्स देने की कोशिश करना मेंस के सिलेबस सब टॉपिक्स के हिसाब से, ठीक है गाइस, उतना अच्छा रहेगा। और जैसे मैं आप लोगों को बोलता रहता हूँ कि यार साइंस एंड टेक के लिए जितनी वीडियोस देख सकते हो उतना देखो, है ना, तो साइंस एंड टेक के लिए आप जाओ और देखो साइंस एंड टेक में ज़्यादातर आपको क्या मिलेगा, सोलर सिस्टम वाला, एक सेकेंड देखो, हाँ तो साइंस एंड टेक में ना आपको जितना ज्यादा लिंक्स मतलब वीडियो से आप पढ़ोगे ना उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। सोलर सिस्टम वाला ये है, सोलर सिस्टम वाला, ठीक है। तो सोलर सिस्टम पे जितना आप पिक्चर्स के थ्रू जितना वीडियोस के थ्रू समझने की कोशिश करोगे उतना अच्छा रहेगा, ठीक है गाइस। इसको पिन भी कर सकते हैं, ठीक है गाइस, रैप अप करते हैं, फिर मिलेंगे, चलो।